अरे यार साथ वाले घर में बिल्ली फंस गई, इसको कैसे निकाले? साथ वाला घर तो बंद है, कुछ सोचना पड़ेगा। बेचारी को भूख भी लगी है, कल रात से रो रही है, कैसे निकाले? रुक जा, इसको खाने के लिए तो कुछ करे आज के दिन के लिए, कम से कम खाने के लिए रुक जा, मैं दूध लेके आई। अरे यार साथ वाले घर में कैसे डालूं? मैंने सोचा लिफाफे में डाल देती हूँ, दूध डाल रही हूँ मैं। रुक जा, इसको मैंने डोर के साथ बांध दिया है, इसको फेंकेंगे इधर। हाँ आ गया दूध तेरा, आ गया आ गया आ गया, हाँ आ गया आ गया आ गया आ गया दूध तेरा आ गया। गाइस अब ये दूध पीने की देखो कैसे कोशिश करती है। मैंने कुछ ना कुछ अरेंजमेंट तो करी है इसके लिए। वो देखो गाइस, शायद इसकी थोड़ी सी भूख शांत हो जाए और थोड़ा चुप कर जाए। कल रात की रो रही है ये, थैंक गॉड इसको दूध पीते देख मेरे मन को शांति मिली। कल से ये रो रही थी।